खांसी के अनेक अनेक उपचार हैं। कोई कहता है मुलहट्टी मुंह में डाल लीजिए, चबाकर चूसिए। कोई कहता है गुलकंद ले लीजिए, कोई सिरप ले लीजिए, ये लीजिए वो लीजिए। अनेकों उपचार हैं, लेकिन आज एक बहुत ही प्रभावी नुस्खा आपको बता रहा हूँ। सब चीज़ घर में अवेलेबल है, कहीं बाज़ार से नहीं लानी है। इसमें क्या करना है, 2 चुटकी अदरक का पाउडर या सौंठ का पाउडर जिसे कहते हैं वो लीजिए, 2 चुटकी हल्दी ले लीजिए और 2 चुटकी मुलहट्टी का पाउडर ले लीजिए, 1 चुटकी काली मिर्च का पाउडर लीजिए। इन सब को मिलाकर उसमें थोड़ा सा गुड़ या शक्कर मिला लीजिए और उसमें 5-7 बूंदें सरसों के तेल की मिला के उसी गोलियां बना लीजिए और एक गोली मुंह में रख के चूसिए। बहुत ही प्रभावी ज़बरदस्त उपचार है और बड़ा सरल है। कहीं बाज़ार से नहीं जाना, कोई चीज़ नहीं लानी, घर में सब चीज़ उपलब्ध है, लेकिन प्रभावी बहुत है। इसको प्रयोग में लाइए और आनंद लीजिए।